now I request Dipankar Raina with his presentation. Thank you so much. Thank you, Brinali ma'am. Thank you, Franz. Like Franz started that I am a Gora who can speak Hindi, so I'll say I'm a Kala who can speak a little bit of English. Huh? So I'll try and use both the languages, Hindi and English, because that will make me more comfortable. Is it okay with everyone? Yes. Great. Thank you. So I'll start with a question. How many of you will like to have gifts? Raise your hands. Kitne logon ko gifts lena pasand hai? Wow. Almost everyone. Yeah. So there's a catch. So for taking a gift, you need to earn it, right? So what we'll do is, we'll do a small exercise to start my presentation. And once the exercise is done, and once my presentation is also over, I have brought a lot of gifts and I'll give it to you. Because I was told by Madhukar sir that there will be almost 150 to 160 participants. So I have a bag full of gifts. So don't worry. Yeah? So great. Can we do it? Yes! The XLRI gang over there, back. Are you ready? Yes! Great. Okay. So they're not from XLRI? From everywhere. Okay. The youth gang. Yeah? Alright. So can we all stand up? Thank you so much. Put your mobile phones, books, papers, notepads. Yes, I get very scared with all this. Yeah, great. Alright, so can we... Okay, before you start playing the music, I'll play a music. Okay, background and music chalega. What you have to do is, you have to run or move out from your seat, catch someone else, tell them your name, take their name and just say hello and say them that, oh, like for example, I go to Franz and I say, hi Franz, my name is Dipankar. Franz says, hi Dipankar, my name is Franz. And we say, wow Franz, you are beautiful. And same way Franz says, wow Dipankar, you are beautiful. And the catch is, do it, I mean, jitne zyada logo se, jitne zyada logo ko pakar sako, utna bariya gift milega. Yeah? Great. So can we start? Clear it? Haan ya na? Yes. Perfect. So let's start the music. Simba the sailor. Swaraj. Thank you. And,
I like sharing stories, and stories are simple. Probably that is the reason why I like that. Yeah. So what I do is, हम लोगों को आज मधुकर सर ने invite किया था और बोला था यार दीपांकर youth transformation के ऊपर बात करना है, social entrepreneurship के ऊपर बात करना है. I don't know where I will fit into the whole scheme of things, but I'll share my story, I'll share the story of Swaraj. So before I start, I want to show you a small film of Swaraj and then we can take from there. And I won't take much of your time, I promise. The film, please. अचानक से हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में उन्होंने देखा कि क्लास के अंदर जब पढ़ रहे थे तो इसी तरह का कुछ स्ट्रक्चर था. कमाल की बात यह है, हम यूथ ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं बट सारा यूथ पीछे बैठा है. सो when he was in Swaraj, when he was in Harvard, वहाँ पे उनको ये दिखा कि क्लास के, he was always a backbencher, and he thought, you know, पूरा उनको दिखता था organizational chart दिखता था क्लास के अंदर. There was a teacher on the stage, you know, top of the ladder. उसके बाद फिर कुछ अच्छे creamy students जो कि अच्छे marks लाते थे, teacher के favorite होते थे, जो बोलते थे रटने के लिए रट लेते थे. उसके बाद एक होते थे बेचारे, you know, marginalized backbenchers, yeah, the youth. वो सोचते रहते थे कि हम क्या करें. सो मनीष जैन वॉज वन ऑफ देम. देन
कुछ अजीब सा लगा. हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से निकले, ही वॉज एट वॉल स्ट्रीट एज एन, ही वॉज वर्किंग देयर एज एन इन्वेस्टमेंट बैंकर. यूनेस्को के टॉप लेवल पे काम कर रहे थे लर्निंग विदाउट बॉर्डर्स के ऊपर. पॉलिसी लेवल पे ही वॉज वर्किंग देयर. सडनली वन फाइन डे ही रियलाइज, ओ माई गॉड, देयर आर एम्पल पॉलिसीज. पॉलिसीज बहुत है, मसला है इम्प्लीमेंटेशन. सो देन समथिंग ट्रिगर्ड. Then there was another friend, Reva. Reva, grade 1 से लेके grade 11 तक हमेशा टॉपर रहती थी. अचानक से 12th में सारे सब्जेक्ट्स में फेल हो गई और उसके दो तीन फ्रेंड्स और फेल हो गए. कपल ऑफ देम अटेम्प्टेड सुसाइड, जिसकी वजह से रेवा को समझ में नहीं आया कि अचानक से ये हो क्या गया. Why suicide? मतलब फेल होने पे सुसाइड, something shifted in her. उसके बाद ऐसे एक और फ्रेंड आए, नितिन भाई. वो नासिक में है, वो एक सोशल मीडिया ऑर्गेनाइजेशन चलाते हैं, अभिव्यक्ति. वो अपनी बेटी के साथ जब एडोलेसेंट और टीनेजर वाली एज में डील कर रहे थे, वन फाइन डे हिज डॉटर, शी सेड, आई डोंट वॉन्ट टू गो टू स्कूल एनी मोर बिकॉज आई डोंट फील गुड अबाउट इट. एंड दैट इज हाउ दे थ्री ऑफ देम दे डिसाइडेड दैट कहीं ना कहीं कुछ बेसिक लेवल पे गड़बड़ है. सो मेन स्ट्रीम इज गुड, वी आर नॉट क्वेश्चनिंग मेन स्ट्रीम, बट शायद मेन स्ट्रीम हर किसी के लिए एक जवाब नहीं है. सो नॉट एवरी वन कैन फिट इन टू मेन स्ट्रीम. तो जो लोग मेन स्ट्रीम में फिट नहीं हो सकते, उनके लिए क्या सुसाइड? नो यार. सो लेट्स डू समथिंग. दैट इज हाउ स्वराज गॉट क्रिएटेड. So Swaraj is a place, Swaraj University is a learning space, जहाँ पे सबसे ज़्यादा पहले तो unlearning होती है. You know, it's like a bucket is full of water, उसके ऊपर कुछ और डालना है तो पहले bucket को खाली करना पड़ेगा ना. So it's good to empty yourself. And then comes my story. I was 6 years old when I met with an accident. मेरी right eye में चोट लगी थी. तब से लेके आज तक मेरी 15 से 16 मेजर सर्जरीज हो चुकी हैं राइट आई पे, एंड बिकॉज ऑफ विच आई फाइनली लॉस्ट विजन. आई कांट सी फ्रॉम वन आई, आई कैन ओनली सी फ्रॉम वन आई. सिंस माई चाइल्डहुड टिल व्हाट आई एम राइट नाउ, आई हैव सीन अ लॉट ऑफ फिजिकल पेन, ऑल्सो इमोशनल पेन. सो सेल्फ एस्टीम की धज्जियाँ उड़ गई थी, बहुत ज़्यादा धज्जियाँ उड़ गई थी. स्कूल और ज़्यादा धज्जियाँ उड़ा रहा था. पेरेंट्स का प्रेशर था कि सिंस यू नो तुम थोड़े से डिफरेंट हो, ऑल्दो आई एम लाइक यू ऑलवेज, नहीं पता ही नहीं चलता है, नहीं. सो उनका बहुत थोड़ा सा प्रेशर आ गया, मार्क्स. बट आई वॉज नेवर अ गुड स्टूडेंट इन दैट मेन स्ट्रीम काइंड ऑफ अ सिस्टम. सो मेरे लिए भी प्रॉब्लम्स बढ़ने लगी. आई वॉज ऑल्सो लुकिंग फॉर ऑप्शंस. फाइनली क्या कहते हैं, मुझे मेरी मुलाकात मनीष जैन से हुई. वी टॉक्ड अबाउट स्वराज एंड दैट इज हाउ स्वराज स्टार्टेड. सो फ्रेंड्स, स्वराज यूनिवर्सिटी एक सिंपल एफर्ट है कि इस मुहिम एक ऐसा एफर्ट है जहाँ पे हम ये कह रहे हैं कि टीनेजर्स एडोलेसेंट्स, देयर इज अ स्पेस फॉर यू गाइस ऑल्सो. जो लोग अच्छे नंबर नहीं ला सकते, जो मेन स्ट्रीम वाले सिस्टम में फिट नहीं बैठ सकते, आओ हम अपना एक ऑल्टरनेटिव सिस्टम बनाते हैं. और हमारा मानना ये है, आप एक एक इंसान जो यहां पे बैठा हुआ है, हर किसी में यूनिक पोटेंशियलिटी है. यू ऑल हैव अ गिफ्ट, यू ऑल, ईच वन ऑफ यू. Unfortunately, sometimes या तो हमें मौका नहीं मिलता या हमें खुद ही नहीं पता होता कि मेरे अंदर गिफ्ट क्या है. तो हम स्वराज यूनिवर्सिटी में उस पे ज्यादा फोकस करते हैं, उसके ऊपर ज्यादा काम करते हैं. दिस वॉज अ स्मॉल इंट्रोडक्शन अबाउट स्वराज यूनिवर्सिटी एंड वॉट इट डज. नाउ कैन वी हैव द प्रेजेंटेशन. आई वुड लाइक टू गिव यू सम इनसाइट्स कि हम स्वराज में करते क्या है. या वुड यू बी इंटरेस्टेड? ओके. So, yeah, that Swaraj University is in Udaipur. It's on the highway, Udaipur and Ahmedabad ke highway pe. So, Swaraj University mein jitne bhi log aate hain, hum unhe students nahi kehte, we call them khojis. Seekers, khoji. So, everyone is kuch na kuch seek kar raha hai. Aur koi eligibility criteria nahi hai, bhaiya Swaraj mein aane ke liye.
लिखना पढ़ना आता है नहीं आता कोई बात नहीं बिकॉज वी बिलीव ईच एंड एवरी पर्सन हैज अ डिफरेंट वे ऑफ लर्निंग हैज अ डिफरेंट स्टाइल ऑफ लर्निंग एंड वी ट्राई एंड ब्रिंग इन डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एक्सप्रेशन दिस वॉज वन ऑफ इट या सो स्वराज यूनिवर्सिटी में मैं दिस इज द फर्स्ट थिंग द प्रोसेस ऑफ स्वराज यूनिवर्सिटी गाइज फेल पेडागॉजी ऑफ मिस्टेक्स There is this beautiful quote which I would like to share with you guys, which says, I have learned so much from my mistakes that I am thinking of making a new one. Yeah. This is how we start at Swaraj. So it's a two-year program which is completely based on a concept called self-design learning. Aap apne ustad khud ho. Aap apna curriculum khud banao. आपको किसी करिकुलम की जरूरत नहीं है यू नो ऑल्सो वन ऑफ द रीजंस व्हाई स्वराज स्टार्टेड 2010 में जब ये शुरू हुआ था हम देख रहे थे मेन स्ट्रीम में कुछ ऐसी चीजें थी कि एक सिस्टम है और सारे इंडिविजुअल्स को उस सिस्टम को सुनना पड़ रहा था जी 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 जो नहीं सुन रहा था वो हट गया स्वराज ने हमने थोड़ा उल्टा किया अब सिस्टम इंडिविजुअल्स को सुन रहा है सो दिस इज द फ्लिप व्हिच वी हैव डन एंड वी ऑल्सो फिल आप में से कितने लोग बलदेव भाई को जानते हैं इधर नहीं आप में से कितने लोग विनोद जी को जानते हैं इधर नहीं आप में से कितने लोग चंपा दीदी को जानते हैं इधर नहीं मैं आज ही आया हूं मैं तीन लोगों को जानता हूं ये आपके XLRI कैंपस में हैं चंपा दीदी ये खेत में काम करती है आपके गार्डन में काम करती है विनोद भाई भी आपके गार्डन में काम करते हैं और बलदेव जी गाड़ी चलाते हैं You know, mainstream mein we were seeing this, ki, okay, if you have to be a professor, if you have to be a teacher in a university, you need to have a PhD man, okay? And if it is from Harvard, Cambridge, Oxford, better. To usse kya hua? Bahut kam log ho gaye. Scarcity, har koi to PhD nahi hai na. So Swaraj mein hume laga ki there is abundance. Har koi ustad hai. हम बलदेव भाई से भी सीख सकते हैं हम चंपा दीदी से भी सीख सकते हैं हम विनोद भाई से भी सीख सकते हैं और स्वराज में आपको इसी तरह की चीजें मिलेगी सो ये एक पहला प्रोसेस है फेलियर वाला नेक्स्ट दिस इज यू नो सेकंड थिंग कम्युनिटी थिंकिंग विच वी कॉल संवाद डायलॉग इज सो इंपॉर्टेंट गाइस सो इंपॉर्टेंट बात करना कितना मैजिकल हो सकता है देखो थोड़ी देर पहले मैं जब लंच कर रहा था दो लोग इधर XLRI के थे वो मेरे से पूछ रहे थे कि क्या कहते हैं आप क्या करते हो स्टूडेंट हो नहीं स्टूडेंट नहीं बोला था शायद स्टूडेंट तो मृणालिनी मैम आपने बोला नहीं आपने भी नहीं नहीं सर ने बोला था कौन से ईयर में हो सो दैट वाज अ कॉम्प्लीमेंट ओह माय गॉड आई स्टिल लुक यंग यार सो यू नो हम लोग डायलॉग पे बहुत ज्यादा विश्वास करते हैं सो देयर इज अ प्रोसेस फॉर संवाद डायलॉग सो फर्स्ट ईयर इज मोर अबाउट फिगरिंग आउट व्हाट यू वांट टू डू And if you don't know that, you see, you try, we do, these are the different kind of processes, जिससे कि हम ये देखते हैं कि हमारा seed क्या है. अगर seed apple का है, तो mango produce नहीं कर सकते, दोस्तों. As simple as that. Thank you. So we focus on the seed. What is the seed? This is what, next. This is the relationship in Swaraj in between a facilitator and a koji. ये जो ऊपर चल रहा है ये मनीष जैन है ये मनीष जैन है अगला ये है हमारे उस्ताद ये है हमारे पीएचडी वाले लोग ये भी है इनसे हम लोग अलग अलग ऑक्यूपेशंस खेती सीखनी है ना तो असली खेती तो ये सिखाएंगे कैम्ब्रिज वाले भैया ने या मैडम ने अगला We also have a concept called cross-pollination, intergenerational learning. जब हम कहते हैं कि each and every person has a unique potentiality, we also mean kids. एक 5 साल का बच्चा भी एक 50 साल के इंसान को बहुत कुछ सिखा सकता है और ये हमारा बहुत ज्यादा मानना है. So this is one of the other things which we do at Swaraj. Next, learning exchange. हमें लगता है लर्निंग को एक जगह पे बांध के नहीं रख सकते इट्स लाइक अ लैंडस्केप जैसे सर ने बोला था यूथ का लैंडस्केप क्या है दिस इज द लैंडस्केप ओपन फील्ड एवरीवेयर लर्निंग इज हैपनिंग लेट्स बी ओपन टू ट्राई इट आउट इट्स ओके टू फेल इट्स ओके टू मेक मिस्टेक्स यार नहीं हाँ या ना
Next. Wow. This is what we call togetherness. You know, this is we call power of sangh. हम लोग कंपटीशन पे स्वराज में ज्यादा बात नहीं करते, हम कंप्लीशन में ज्यादा बात करते हैं। भाई तुझसे तुझे उससे ज्यादा नंबर नहीं लाने की कोई जरूरत नहीं है, नंबर ही नहीं है स्वराज में, सो लाओगे क्या? सो पावर ऑफ संघ, संघ एक दूसरे को कैसे कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं, विन विन, तू भी जीत मैं भी जीतता हूं, तुझे जीतने के लिए मुझे हारने की जरूरत नहीं है, यू ऑल्सो विन आई ऑल्सो विन, दैट इज वॉट स्वराज फॉलोज। नेक्स्ट, this is another thing, self designed learning, my friends, this is the new thing in fashion, as the youth calls it, self designed learning. We use project based learning as a tool to work with people. This is, and finally last, yes, this was Swaraj, and this is what makes it reclaiming your life. Aur main aapko ant mein wo last wala cheez, poetry, अंत में आपको छोड़कर जा रहा हूं इस सीर के साथ, जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, और उसका पिघले नीलम सा बहता हुआ ये समा, नीली नीली सी खामोशी, न कहीं है जमीन न कहीं आसमान, सरसराती हुई टहनियां पत्ती कह रही है कि बस एक तुम हो यहां, सिर्फ मैं हूं, मेरी सांसें हैं और मेरी धड़कनें, ऐसी गहराइयां ऐसी तन्हाइयां, और मैं सिर्फ मैं, अपने होने में मुझको यकीन आ गया। एक बात होटों तक है जो आई नहीं, बस आंखों से है झांकती, तुमसे कभी मुझसे कभी कुछ लफ्ज है वो मांगती, जिनको पहन के होटों तक आ जाए, आवाज की बाहों में बाहें डाल के इठलाए, लेकिन जो ये एक बात है, एहसास ही एहसास है, खुशबू सी है जैसे हवा में तैरती खुशबू, जो भी आवाज है जिसका पता तुमको भी है, जिसकी खबर मुझको भी है, दुनिया से भी छुटता नहीं, ये जाने कैसा राज है। जब जब दर्द का बादल छाया, जब गम का साया लहराया, जब आंसू पलकों तक आया, जब ये तन्हा दिल घबराया, हमने दिल को ये समझाया, दिल आखिर तो क्यों होता है, दुनिया में यूं ही होता है, ये जो गहरे सन्नाटे हैं वक्त ने सबको ही बांटे हैं, थोड़ा गम है सबका किस्सा, थोड़ी धूप है सबका हिस्सा, आंख तेरी बेकार ही नम है, हर पल एक नया मौसम है, क्यों तू ऐसे पल खोता है, दिल आखिर तो क्यों होता है। दिलों में तुम अपनी बेताबियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो, नजर में खाबों की बिजलियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो, हवा के झोंकों के जैसे आजाद रहना सीखो, तुम्हें एक दरिया के जैसे लहरों में बहना सीखो, हर एक लम्हे से तुम मिलो खोले अपनी बाहें, हर एक पल एक नया समा देखे ये निगाहें, जो अपनी आंखों में हैरानियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो, दिलों में तुम अपनी बेताबियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो। थैंक यू।